जब कभी भी ऐसी वैकेंसी आती है जिसमें आपसे टाइपिंग मांगी जाती है, यानी आपको टाइपिंग टेस्ट उसमें देना होता है, चाहे वो हेड कांस्टेबल की हो, जूनियर असिस्टेंट की हो, या जितनी बार सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में जो वैकेंसी निकलती हैं चाहे वो हो, तो यानी जो भी ऐसी भर्ती हो जिसमें आपकी टाइपिंग टेस्ट मांगा जाता है, उसके लिए जैसे ही हम देखते हैं कि भाई इसमें तो टाइपिंग टेस्ट है, तो सबसे पहला जो हमारे दिमाग में एक सवाल आता है कि भाई हिंदी में टाइपिंग दें या इंग्लिश में। क्योंकि जिन लोगों ने सीखी होती है उनका तो क्लियर होता है कि भाई अगर मुझे इंग्लिश में आती है तो मैं इंग्लिश में दे लूँगा, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिन्होंने अभी तक स्टार्टिंग की नहीं होती है, उन्हें पता ही नहीं है कि हमें अब आगे हिंदी में सीखना है या इंग्लिश में। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आपको किस में सीखना चाहिए, जिससे आप जल्दी से जल्दी सीख जाएंगे और एग्जाम में पास भी हो जाएंगे। क्योंकि बहुत सारे लोग गलत सीख लेते हैं कि हिंदी सीखनी चाहिए इंग्लिश सीख लेते हैं, इंग्लिश सीखनी चाहिए हिंदी सीख लेते हैं, जिसकी वजह से उनकी टाइपिंग स्पीड सही होते हुए भी वो फेल हो जाते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आप सभी को बहुत ही अच्छी जानकारी मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली अपडेट आप सभी को मिलती रहे। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे आप सभी को बता दें कि कोई भी ऐसी भर्ती हो जिसमें टाइपिंग टेस्ट ली जाती हो, उसके लिए हमें टाइपिंग टेस्ट की तैयारी करनी होती है। और लगभग अगर सभी में देखा जाए तो हिंदी में जो टाइपिंग स्पीड होती है वो 30 वर्ड पर मिनट ली जाती है। वहीं पे अगर इंग्लिश की बात आती है तो 35 वर्ड पर मिनट ली जाती है। मैक्सिमम जो जितनी बार भर्तियाँ उन सभी में एक ही यही वाला क्राइटेरिया चलता है और यही चीज़ ली जाती है। अब बात आती है कि अगर हमने टाइपिंग टेस्ट करना स्टार्ट नहीं किया, टाइपिंग करनी स्टार्ट नहीं की है, तो अब हमें हिंदी में सीखनी चाहिए या इंग्लिश में। तो देखिए, मैं यहाँ पे आपका जो कॉन्सेप्ट है, जो ये चीज़ है, इस डाउट को एकदम क्लियर कर दूंगा कि आपको किस में सीखनी चाहिए। आप खुद से डिसाइड कर पाएंगे कि आपको किस में सीखनी चाहिए, हिंदी में सीखनी चाहिए या इंग्लिश में। तो देखिए, हर एक भर्ती में आपको हिंदी इंग्लिश के दो ऑप्शन मिलते हैं, हिंदी में दे लीजिए चाहे इंग्लिश में दे लीजिए, जिसमें आपकी मर्जी उसमें आप दे सकते हैं। अब सीखने की बात आती है तो देखिए, सीखने के लिए सबसे पहले हमें खुद को चेक करना होता है कि हम किस में अच्छा सीख सकते हैं। उसके लिए हमें करना क्या होता है कि सबसे पहले जो जरूरी होता है टाइपिंग टेस्ट के लिए वो होता है भाषा का ज्ञान। यानी जिस भाषा में आप टाइपिंग सीखने वाले हैं उसकी नॉलेज आपको होनी चाहिए। उस पर अगर आपकी पकड़ है, यानी आप उसे बोल सकते हैं और अच्छे से पढ़ सकते हैं, तभी आपकी उसमें टाइपिंग स्पीड होगी, अच्छी होगी। और टाइपिंग स्पीड अच्छी होने के साथ साथ आप एग्जाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। वो कैसे, मैं आप सभी को बता देता हूँ। मान के चलिए, अगर मेरी कमांड हिंदी पे अच्छी है तो मैं क्या करूँगा, अगर एक सेंटेंस पूरा लिखा हुआ है जैसे कि राम खाना खाता है, तो मैं उसे एक ही बार में उसे पूरा पढ़ लूँगा और एक ही बार में उसे टाइप कर दूंगा। बट अगर मुझे हिंदी नहीं आती तो पहले मैं राम देखूंगा, राम कैसे लिखा हुआ है वो देखूंगा, उसके बाद उसे टाइप करूँगा। तो उसमें क्या होगा कि मेरी टाइपिंग स्पीड अच्छी होते हुए भी मेरा जो टाइम होगा वो वेस्ट होता रहेगा और इसी की वजह से मैं उसे क्वालिफाई नहीं कर पाऊँगा। सेम जो अप्लाई होता है वही आपका इंग्लिश पे अप्लाई होता है। जैसे कि मान के चलिए कोई वर्ड है इंग्लिश का, अगर उसकी आपको स्पेलिंग नहीं पता है तो आप एक एक करके चेक करेंगे। लेकिन अगर आपकी इंग्लिश पे बहुत अच्छी कमांड है, डेली पढ़ते हैं लिखते हैं, तो डेली अगर आपके रूटीन में है तो आपके लिए बेटर होगा, क्योंकि आप बहुत ही जल्दी पूरा सेंटेंस पढ़ेंगे और पूरा सेंटेंस पढ़ने के बाद पूरा टाइप कर देंगे। आपको एक एक वर्ड में एक एक लेटर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सबसे ज़रूरी चीज़ है अगर आप सीखने जा रहे हैं। तो देखिए, हिंदी आप ऐसा ना सोचें कि हिंदी में आप नहीं कर सकते। अगर आपकी हिंदी पे कमांड अच्छी है, अगर आप हिंदी के सभी शब्दों को पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं एक ही बार में, तो आप गारंटी से हिंदी में पास कर सकते हैं। हिंदी में इतना टफ नहीं है, बस ये होता है कि हमें लगता है कि हिंदी में टफ होगा, लेकिन करने के बाद हिंदी में बहुत ही ईजिली आप टाइपिंग टेस्ट को पास कर सकते हैं। इस चीज़ की मेरी गारंटी है। इंग्लिश में अगर आपकी कमांड नहीं है तो इंग्लिश में आपकी स्पीड अच्छी होती हुए भी आप फेल हो जाएंगे। होगा क्या, अगर मान के चलिए हिंदी में अगर आपकी 35 की स्पीड आने लग गई, मान के चलिए आपकी हिंदी पे कमांड है और 35 की स्पीड आ रही है, तो आप एग्जाम में क्वालिफाई हो जाओगे। लेकिन इंग्लिश वाले ऐसे बहुत लोग होंगे, आप में से ऐसा भी कोई बंदा होगा जो वीडियो देख रहा होगा, आप खुद बता सकते हैं कि ऐसा भी होता है कि आपकी स्पीड इंग्लिश में 45 की आती है और वहाँ पे जाके 35 की भी नहीं निकलती। तो उसका रीज़न यही होता है कि हमारी इंग्लिश लैंग्वेज पे कोई कमांड नहीं होती, और वहाँ पे हमें क्या होता है, जैसे ही कोई टफ वर्ड आया हम पूरे वर्ड में स्पेलिंग को देखने लग जाते हैं और एक एक करके टाइप करते हैं, और जो हम फ्लुएंटली लिख रहे थे वो जो उसका रोटेशन बना हुआ था वो पूरा बिगड़ जाता है और उसमें बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो में आप सभी को ये क्लियर हो गया होगा कि आपको हिंदी में टाइपिंग सीखनी चाहिए, इंग्लिश में सीखनी चाहिए। ये आपके खुद के ऊपर निर्भर करेगा कि आपकी कमांड कौन सी भाषा पे ज़्यादा है। हिंदी पे है तो हिंदी में सीखें, इंग्लिश में है तो इंग्लिश में सीखें। समय लगभग बराबर ही लगता है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो आपको इन चीज़ों को ज़रूर अप्लाई करना होगा।
उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली अपडेट आप सभी को मिलती रहें। दोस्तों फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।